पीछे देख पा रहे हैं वो हम लोग का ग्रुप है। हम लोग जा रहे हैं मायापुर। टोटल 200 किलोमीटर्स का इसका जर्नी है। आज है 1 जनवरी। हम लोग हर दिन नहीं, हर 1 जनवरी को कहीं ना कहीं बाइक से एक ट्रिप मारते हैं। अभी हम लोग एयर के लिए रुके, बाइक में हवा चेक करवाने के लिए। तो स्वागत है मेरे चैनल में आपका। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आपको हम लोग के साथ घूम के कैसा लग रहा है, थोड़ा अपना एक्सपीरियंस शेयर करिए। आप घर से जाते हैं हनुमान मंदिर जो कि 5 मिनट का दूरी पे। हम लोग के साथ आज आप मायापुर जा रहे हैं। हम बाइक से हमेशा घूमते हैं। नहीं, गलत बात। पहली बार जा रहा है ना मायापुर, है ना, इसको भी घुमाए बाइक से। इसको भी ये लोग सबको भाई बाइक से घुमाए। ये हमारे साथ हम लोग का एक नया दोस्त भी है, आकाश नाम है इनका। सुनील, आप बताइए अपना एक्सपीरियंस। छोटका भैया हम लोग के साथ घुमा है। करते हुए तो मैप में तो ये दिखा रहा था NH12, तो हम लोगों को लगा कि नेशनल हाईवे होगा। नेशनल हाईवे कम से कम 4 लेन नहीं तो 2 लेन तो होना चाहिए, पर ये किसी एंगल से नेशनल हाईवे तो लग नहीं रहा है। अब क्या बोले, इसी में कम से कम हम लोग तब से 28 किलोमीटर बाइक चलाना है, तो कम से कम 15 to 16 किलोमीटर हम लोग इस पर बाइक चला चुके हैं। कभी नेशनल हाईवे जो 4 लेन होता है उससे ज़्यादा बाइक चलाने में मज़ा आता है ऐसा रोड पे। दोनों तरफ पेड़ हो, ग्रीनरी हो, रोड बहुत ही अच्छा हो, स्मूथ हो, बाइक चलाने में मज़ा है। तो मज़ा आ रहा है बाइक चलाने में। बट यही है कि आप 40 के ऊपर जा नहीं सकते, क्योंकि अगल बगल से रास्ता भी है, तो कभी भी कोई भी कहीं से आ सकता है। आपको 30 मायापुर से 20 किलोमीटर पहले है। तो ये चाय ब्रेक के लिए यहाँ पे स्टॉप लिया गया है। जैसा कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं वो टी स्टॉल है, वहाँ पे हम लोग ब्रेक ले रहे हैं। तो आइए चलिए थोड़ा ब्रेक लिया जाए और यहाँ से 20 किलोमीटर में मायापुर हम लोग पहुँच जाएंगे। तो भाई फ्री का तो कुछ भी पी लेगा ना। फ्री का लड्डू खा रहा है, बिस्किट भी खाया था ना, है ना। गाली नहीं दिया जाता है, ऊपर रखो। नहीं, हराम हम यूज नहीं करेंगे साहब। तुम लोग साला गंदा लड़का है। पहले तोरे बेइज्जती होगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे सीधा में वो टॉम बना हुआ है। मायापुर हम लोग पहुंच चुके हैं। मायापुर का बहुत ही फेमस इस्कॉन टेम्पल। अब यहाँ पे दर्शन करना है भगवान श्री कृष्ण का। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा घूमेंगे, आपको भी घुमाएंगे। उसके बाद यहाँ से जाएंगे एक रेस्टोरेंट में है कृष्णनगर, बैक जाते हुए पड़ेगा, वहाँ पे
लंच या डिनर जो भी हो। तो हम लोग मायापुर पहुंच चुके हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम लोग मायापुर जाने वाले रास्ते में है। मेरे साथ मेरा बहुत ही प्यारा दोस्त है सुनील। ये घर से बगल से निकल के सिर्फ हनुमान मंदिर जाते थे जो 2 कदम की दूरी पे था। आज इनको मायापुर हम लोग लेके आए थे। इनसे पूछते हैं आज इनको कैसा लग रहा है। फिर आप कैसा लग रहा है? आप हमको तो बहुत अच्छा लग रहा है। लाइफ में पहली बार मायापुर आया है। तुम लोगों का कुछ बोलना नहीं है। आप चढ़ा इधर आइए आप। और इनको बुला रहे इधर आइए। अरे इधर आइए। इधर आइए। आपको कैसा महसूस हो रहा है? आपको भी कैसा लग रहा है? आप बाजार में जाते थे, बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन इनको भी बहुत अच्छा लग रहा है। चलिए हम मायापुर घूमते हैं, आपको घुमाते हैं। जैसा कि मेरे पीछे आप देख पा रहे हैं ये मेन मंदिर में जाने का लाइन लगा हुआ है। कुछ ज़्यादा ही लंबा लाइन है, तो लग नहीं रहा है कि हम लोग दर्शन कर पाएंगे। दर्शन करे बिना ही निकलना होगा क्योंकि हम लोग को थोड़ा घर भी पहुंचना है, थोड़ा अर्ली, थोड़ा कुछ काम है। तो ये आप देख पा रहे हैं ये जो लाइन लगा हुआ है पॉसिबल नहीं है, लग रहा है बहुत लेट होगा। जैसा कि आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं यहाँ पे क्राउड बहुत ही ज़्यादा है आज के दिन। और ये जो एरिया है बहुत ही बड़ा और बहुत ही ब्यूटीफुल एरिया है। तो आप कभी भी वेस्ट बंगाल आए तो मायापुर ज़रूर से ज़रूर आइएगा, लॉर्ड इस्कॉन मंदिर। तो मेन मंदिर का तो दर्शन नहीं करा पाया मैं आपको क्योंकि वो बंद था और अंदर कैमरा भी अलाउड नहीं है। तो ये जो आप मंदिर देख रहे हैं ये अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये नया न्यू ग्रैंड टेम्पल कंस्ट्रक्ट हो रहा है लॉर्ड कृष्णा का। इसका शायद 2022 में ओपनिंग होगा। तो ये आप टेम्पल देख। तो ये मेरा दिखा देखी केक ले रहा है। इसको जब लेना बोला गया था तो केक नहीं ले रहा, अभी मेरा पैसा का मेरा दिखा देखी ले रहा है। बोला हमसे पैसा लिया है। हाँ भाई दिए। काहे झूठ बोले लिए? हाँ भाई आपको कुछ लेना है तो अपना पैसा का लेना होगा। देख 100 रुपया 400 रुपया आपसे 400 रुपया आपसे हम पाते हैं। 400 रुपया आपसे हम पाते हैं 500 ले लिए फिर। ना वैसे नहीं, पहले 400 दो। हाँ नहीं लगेगा, मेरा घर में नहीं लगेगा भाई। काहे नहीं लगेगा? ना लगी बस सीधा। काहे ना लगी? अरे ना लगी तो ना। काहे? अच्छा काहे ना लगी? घर में आदमी तुम्हारा केक नहीं खाता है। 18 को बाड़े तू लो। 18 को खाने फुचका खाएगा? हराम का आप लोग खाने आ गए, 2 ही जगह दीजिएगा। उस हराम में तुम भी मत खाना। नाम हम खाएंगे। मदरसा पहुंच चुके हैं जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और हम लोग अपना खाना का ऑर्डर दे दिए। बहुत ही सारा खाना है, खाना रहे तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। बट यहाँ का जो एम्बियंस है वो मैं आपको दिखाने के लिए बाहर लाया था, जैसे कि आप देख पा रहे हैं।
स्पेस बहुत ही बड़ा है, एम्बियंस कुछ ज़्यादा ही अच्छा है। ये आउटडोर सेटिंग है, ये 4 लोगों के लिए है। सुनील, ओ भाई ऑर्डर करिए खाना। जो तो सुनील ऑर्डर कर रहा है। ओए मर्चेंट आदमी ऑर्डर करो। बड़ा आदमी लोग देख रहा तो हम का देख सुनील बोलना आपको फिर से मेन्यू पढ़ रहे हैं। मेन्यू यहाँ पढ़ाई लिखाई करना है तो स्कूल जाइए, रेस्टोरेंट में खाने मत आइए। तंदूरी मंगाया है, तंदूरी चाय की रोटी। हाँ तंदूरी का। ए सुनील ऑर्डर करेगा, चुप बोल भाई बोल बोल भाई। कुछ बोलना है आपको? नहीं बोलना है तो तुमको कुछ बोलना है, बोलो। कोई तो कुछ बोलना है। अच्छा खाना में क्या ऑर्डर दिया था बोलेगा एक बार? हमको याद नहीं। विकास और दो पुलाव, 2 पुलाव, 2 फ्राइड राइस, 2 फ्राइड राइस, 2 ऑद बिरयानी 2 अवध बिरयानी और चिकन का 2 आइटम है, चिकन का 2 आइटम है और 3 तंदूरी रोटी। 3 तंदूरी रोटी है। आप सब खाएंगे? नहीं मैं नहीं, सारे ग्रुप खाएंगे। मैं स्पेशली ऑद बिरयानी खाने के लिए आया हूँ, यहाँ का फेमस है। अच्छा वीडियो में आप देख के मैं करे, आप तो बोलते हैं हम खाएंगे हम खाएंगे। वीडियो में आप मैं खाएंगे तो ऐसा वो मैं खाऊंगा। तो सुनील खाना कैसा था भाई? बहुत अच्छा था। सबसे अच्छा क्या लगा तुम लोगों को भाई? सबसे अच्छा क्या लगा? नहीं सुना, माइक नहीं लगा। पुलाव। हाँ क्या लगा आपको? सबसे पुलाव। विकास आपको सबसे अच्छा क्या लगा? पुलाव, उसके बाद बिरयानी। बिरयानी। वो भाई फोन में बिजी है। सुनील और कुछ खाना है लेकिन